नमस्कार दोस्तों, अभी हम खड़े हैं ओसियां विधानसभा क्षेत्र के चांद्रक गांव में और चांद्रक गांव से हमें कुछ मौजूद व्यक्ति मिले तो इनसे हम बातचीत करेंगे क्या माहौल चल रहा है यहाँ पे। राम राम सा। राम राम शाह राम राम। कई नाम है आपरो? मारो नाम सुनील खिलेरी। सुनील जी खिलेरी। जी। सुनील जी क्यों गांव है आपरो? मारो गांव गिंगाड़ा। गिंगाड़ा। तो मान सागर गिंगाड़ा। यहाँ गिंगाड़ा में की कई माहौल चले? गिंगाड़ा में दिव्या जी को माहौल चल है, यहाँ तेज है। यहाँ जी हाँ, अबार करंटली विधायक की दिव्या जी है तो बन केड़ो कई काम करायो गांव में? बहुत बढ़िया काम करायो। घर घर पानी की टंकियां और हर गांव में दो दो टंकी। प्रशासन के लिए भी बहुत अच्छी। और पुलिस आने नहीं दी। यहाँ और मतलब बटो पलड़ो दिव्या जी भारी लागे? बहुत भारी है। यहाँ बहुत वोटां जीतेला दिव्या जी मदेना। यहाँ राम राम सा। राम राम शाह। थानो कोई नाम है? बाबूराम जी खिलेरी। बाबूलाल जी खिलेरी। तो बाबूलाल जी की कर लागे थाना मोल? बढ़िया लागे दिव्या जी को। दिव्या जी बढ़िया लागे? घर घर पानी, घर घर सब सुविधा है। प्रशासन के लिए बहुत अच्छी, कोई दुख दुविधा नहीं। ईमानदार नेता है। इसके दादाजी भी ईमानदार थे, इसके बाप भी ईमानदार थे, ये भी ईमानदार। लाल 4.5 साल में कितो कहीं विकास करे? बहुत विकास किया, रोड़ा कर दी घर घर। तो मतलब बात की कमी नहीं है। अच्छा, दिव्या जी खुश हो? दिव्या जी खुश हम के दिव्या जी हाँ में कौन कौन दावेदारी कर रही है? दिव्या जी हमें भाई भेर जी होड़ गो नाम आवे, हम कहते टिकट भेर जी दे नहीं दे भी। बेर जी हियोड़ है, क्या डव क्या है, और ज्योति जी जानी है। ज्योति जी जानी है, बड़े है बजे। और शंभू सिंह जी खेतासर है। शंभू सिंह खेतासर है। मांडे मंडा है। राम निवास जी मंडा है। टिकट वो तो टिकट माते है यहाँ। बाकी अटो मतलब थाने पलड़ो दिव्या जी भारी आज के दिन यहाँ। आप रो कई नाम है सा? ओमराम है सा। ओमराम जी। हाँ सर। ओमराम जी थानो क्यों गांव है? हमारा गांव धनारी कला है सर। धनारी कला। हाँ सर। तो धनारी में की कर कई माहौल चले? धनारी में बढ़िया चले सर। यहाँ किरो हलो है? दिव्या जीरो है सर। दिव्या जीरो हलो है। हाँ सर। नमस्कार दोस्तों, मैं आज आयु हूँ चांद्रक गांव रे महीने और चांद्रक गांव का सा बाबा जी ने भाई साहब मिलिया तो अनु बात करी तो के दिव्या जी रो माहौल अट मतलब पलड़ो भारी लागे। तो दिव्या जी हमारे मतलब कितो कई काम करे हो थाने? बढ़िया करे सर, रोड़ा है, पानी है, सुविधा है। हर गांव में दो दो टंकी मीठो पानी नहर को परसराम की पोती आ रहा है कौन? मतलब जी हम हनुमान जी कैंडिडेट उतारिए तो बिनु कहीं फर्क पड़ी? 10,000 वोट ले सके मतलब कौन उतारना यहाँ। और जो कांग्रेस सरकार हो मतलब यहाँ गहलोत सरकार ने हमारी बिजली भी फ्री करी 100 यूनिट बा है कौन है? 100 यूनिट बिजली फ्री, गांव फ्री है, गेट फ्री है। टुबेला ने भी 2000 फ्री बिजली विजिलेंस लाइन कभी नहीं आई हैं? विजिलेंस लाइन है नहीं बा कभी नहीं। जन मतलब था बड़े साल में नहीं आई हमारा विजिलेंस। आने वाला विधायक की दिव्या जी देखना था। आने वाले विधायक दिव्या जी देखना चाहूंगा। और राजस्थान में किरी सरकार बने ठीक रहे? अशोक गहलोत की। मतलब अशोक गहलोत जी बने ठीक रहे। ठीक है। तो 18 मॉल है दिव्या जी पलड़ो भारी बतावे। और आई होप एडा वीडियो देखने वास्ते माने आर के पेज ने सब्सक्राइब करे और धन्यवाद।